हेलो क्यूटीज और मेरे जेंट्स लोग, अब स्वागत है आप सबका एक और नए व्लॉग में। और ये व्लॉग क्यों बन रहा है? क्योंकि हम जा रहे हैं घूमने। मैं और मेरे साथ 9 मर्द लोग और हैं, जा रहे हैं गिरता हुआ पानी देखने। अब प्रॉब्लम है, गिरता हुआ पानी तो हम यहाँ भी देख सकते हैं, जो बोलते हैं हाँ, तो अब गिरता हुआ पानी तो हम यहाँ भी देख सकते हैं, लेकिन सफ़र का ही था, मैं सफ़र कर रहा। तो अब हम जाएंगे सफ़र करने। कुछ 60 किलोमीटर की जर्नी है यहाँ से जाने की, फिर वापस आने की। तो 120-30 किलोमीटर ऐसे मज़े मारेंगे। भूख लग रही है, ब्रेकफास्ट नहीं किया है। चलो लोंडो ट्रिप की जाए शुरुआत। अब रास्ते में तो कितना ब्लॉग हो पाएगा वो देखा जाएगा, बट मज़ा आएगा। यहाँ से वहाँ चढ़ाना है मुझे। पहुँच जाएंगे भाई, क्यों नहीं पहुँचेंगे। चलो, इंटेलिजेंट तो बहुत हूँ ना भाई मैं। गेट खोला नहीं मैंने, चल दिया। वो करना है, जो गेट भी तो खोलना पड़ेगा, तभी तो निकलेगी ना स्कूटी भाई। टेलीपोर्ट मार दूँ क्या इसमें से? ये देखो, यहाँ से निकलेगी चलो अब मिलते हैं वापस। ट्रिप की शुरुआत हो चुकी है। लॉर्डो हाय बोल दे एक बार, ब्लॉग में दिख नहीं रहे हैं, नाम के साथ हाय बोले। हिमांशु भाई से हाय बुलवाले हैं। ये आगे तो है, ये लीड करेंगे हमको। लेट्स गो। अरे भैया आप भी चलोगे? जोमेटो वाला भैया भी चलेंगे साथ में। एक और लग गई है पीछे। लेट्स गो भाई, अब रास्ते में मिलेंगे, कहीं तो मिलेंगे, कुछ तो मिलेंगे। चलो, ब्रेक क्रमांक 1 हो चुका है। ब्लॉग में हाय, क्या हाल है? क्यों रुके हम यहाँ पे? वो पिन वाला मूतने गए। ड्रिंक्स ब्रेक है भाई, सुस्तु ब्रेक, आई ड्रिंक्स ब्रेक। उस हाय बोल दे। आ गया ये देखो, ड्रिंक्स ब्रेक पूरा करके आ रहे हैं। इतनी बड़ी उपलब्धि पाके आपको कैसा लग रहा है विंचोला भैया? अच्छा लग रहा है। चलो गाइस, ब्रेक खत्म होता हुआ इसी के साथ चलेंगे हम आगे। लेट्स गो। इतना बड़ा हेलमेट। स्टॉप नंबर 2 हो गया है श्री विष्णु उपहार वेज में भाई। यहाँ पे अब हम जाएंगे, नाश्ता करेंगे। गैंग जा रही है, 2 लोग नहीं है यहाँ पे, लेकिन थोड़ा स्किल इशू हो गया है, खाने से पहले नहीं दिखा पाया, बट अभी देख लो भाई। यहाँ पे डोसा था, वहाँ से डोसा था, यहाँ भी डोसा था, यहाँ भी डोसा था। वो जो भी है, इडली है, बड़ा है सॉरी, बड़ा है, यही सब है, मतलब समझ लो। बड़ा है। गाइस, आप सबके सामने प्रस्तुत है एक ऐसा प्राणी जो, क्या उम्र है अभी आपकी? अरे 22 साल का है वो। अरे 22 साल का है, बराबर है तेरे। पहली बार 22 साल की उम्र में पहली बार कॉफी पीने जा रहे हैं, और यहाँ पे वो भी बिना चीनी के। लेट्स गो। कैसा है भाई आप करें? चुस्की लेते हुए। अपने मंजिल से बहुत करीब है, लेकिन उसके लिए हमको चढ़ाई करनी होगी ज़िंदगी में। और चढ़ाई, अरे मक्खी आ गई हाथ पे, इसलिए हिल गया थोड़ा। और ये हार्ले तो चढ़ी जाएगी, लेकिन लेट्स गो। ये तो चढ़ जाएगी भाई, लेकिन मेरी होंडा एक्सप्लेड कैसे चढ़ेगी? चलो, रुक गए हैं हम कहीं, तो तारों के नीचे से जाएंगे। पाकिस्तान जा रहे हैं, बॉर्डर पार जा रहे हैं मुन्नी। और ये हम लाहौर आ गए। अरे बेंच फोन भी जाता अभी। कहाँ से? अब हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ पे हमको एडवाइजरी है कि वहाँ पे हाथी बहुत मिल सकते हैं, तो हाथियों से बच के रहना है हमको। ये देखो, वहाँ जाना है, दिख रहा है? देखो अंदर गया भाई, पहली साल हमारी उसी में लिखा हुआ है कि इट इज नॉट अलाउड। चलो भाई, चलते हैं तुम्हारे एडवेंचर पे। हाथियों का खतरा जो है भाड़ में जाए, हम करेंगे एक्सप्लोर ये दुनिया। वहाँ है झरना, नन्ना से झरना है, और हम चलेंगे। आओ आओ, कूदो, वहीं से कूदो।
अरे टॉप ऑफ द फूड चेन है, कुछ नहीं होता। आओ लेट्स गो। काई पे काई, काई पे काई, काई पे काई। ये गीली काई, ये सूखी काई, ये लता ताई। आओ भाई। अरे बहन चुद, सैलमेंडर दिखा मुझे। हम हाथियों की खोज में हैं गाइस। ऐसे बीहड़ जंगलों में अक्सर ही ब्रेकफास्ट के बाद हाथी यहाँ पानी पीने आते हैं, और उन हाथियों का शिकार करने आता है एक भालू, एक ग्रिजली बियर। क्या वहाँ पे कुछ हलचल हुई गाइस? नहीं। हालांकि भालू से तो मैं लड़ लूँगा, हाथियों से लड़ने में थोड़ी सी गांठ पड़ती है। क्यों भैया? सही बात है ना? भालू इस समय वैसे भी हाइबरनेट कर रहा होगा। भालू लोगों से। यहाँ का पानी थोड़ा गंदा है, वहाँ का साफ। चलो भैया चलो, जंप। नहीं आना चाहिए था आपको ऐसे। ओह माय गॉड, यहाँ पे किसी ने खाना पकाया है गाइस। ये देखो, 3 पत्थर हैं, आग जली है, खाना पकाया गया है। मतलब यहाँ पे आदिवासियों का भी साम्राज्य है। देखते हैं क्या ये पेड़ की टहनी मजबूत है गाइस। गिरगिट है, ये देखो रंग बदलती है। उसने भी ऐसे ही अपने रंग बदल दिए हैं गाइस। एनीवेज, हम आगे बढ़ेंगे। इस मजबूत लकड़ी के पाए पर चलते हुए हम अपनी मंजिल की ओर जाने की कोशिश करेंगे। ऐसे बीहड़ जंगलों में हमको खूंखार जानवरों से बच के रहना चाहिए, और सबसे खूंखार जानवर आज की डेट में मर्द है गाइस, तो सबसे ज़्यादा उनसे बच के रहना चाहिए। इंसान, मर्द नहीं। ये देखिए, इतने बीहड़ जंगल में भी किसी ने बोतल रखी है यहाँ पे, पता नहीं क्या है उसमें। जानू टोना टोटा होता रहता है। ये जो पानी आपको दिखाई दे रहा है, ये एकदम स्वच्छ पानी है। इसको ऐसे लेके पिया जा सकता है गाइस। ये देखिए, एकदम स्वच्छ पानी। यहाँ रख देंगे, आपको हाथ दिखाई देगा, पूरा स्वच्छ पानी। इसको पिया जा सकता है बिल्कुल। बेंगलोर के पानी से ज़्यादा साफ। और मतलब इसमें किसी जानवर ने मुँता भी हो सकता है, बट तू गिव द फक भाई। भालू की लेंडी खा सकता है वो आदमी, मैं पानी नहीं पी सकता मुँता हुआ। एनीवेज, हम अब आगे बढ़ेंगे लाइफ में। ये देखो, आपको दिखाता हूँ क्या है सिस्टम। एंड अगर मैं ये देखूँ, हेलो, स्वागत है आपका फ्रंट कैमरा में, क्योंकि उसकी क्वालिटी, ओह माय गॉड, इतना भयानक जंगल, और यहाँ पे किसी के कच्चे का अपर स्टेप पड़ा है। VPH गोल्डी, जो भी नाम था उसका, पढ़ नहीं पाया मैं अच्छे से। बंदरों से नहीं डरना चाहिए, हमारे पूर्वज हैं। और यहाँ पे पानी का बहाव काफ़ी तेज़ है गाइस। कुछ भी हो, बिस्लेरी की बोतल हर जगह मिल जाती है आपको, तो बिस्लेरी की बोतल से ज़रा बच के रहने का। ये देखिए कितना तेज़ बहाव है पानी का। ये देखिए गाइस, मैं आपको थोड़ा उसके और करीब लेने जाने की कोशिश करता हूँ, हालांकि ये खतरों से भरा हुआ है ये शहर। ये देखिए, These are girls when they see me. Anyways, गंदी बातें नहीं करेंगे, हम आगे बढ़ेंगे ज़िंदगी में। क्योंकि जंगल में एक जगह रुकना खतरे से खाली नहीं, क्योंकि शिकारी हमेशा आपके पीछे। अरे गलत साइड से आ गया क्या? नहीं, शिकारी हमेशा आपके पीछे लगा रहता है, तो आपको अपना हर एक कदम फूक के रखना चाहिए। कौन सी गुफा में, कौन से छेद में, कौन सा खूंखार जानवर आप पे हमला कर दे, आप कभी कुछ नहीं कह सकते। अब मुझे मिट्टी वाले रास्ते से होके जाना होगा आगे। आपको रास्ता दिखाते रहता हूँ, आई होप आपको दिख रहा हो। पत्थर पे पैर रखूँगा, जूते गंदे नहीं होंगे, लेकिन जंगल में जूते गंदे होने का कौन रखता है। चलिए गाइस, यहाँ से आते हैं, पानी के ऊपर से नहीं जाएंगे। दिस लुक्स लाइक अ गुड जॉब। एनीवेज, यहाँ पे बहुत सारे सफ़ेद पौधे हैं। मैं फिर से फंस चुका हूँ, कहाँ जाऊँ अब? हो जाएगा। हम अपने एडवेंचर पे हम आगे बढ़ चुके हैं। कोई तो खाना पकाता है भाई यहाँ पे, ये देखो, यहाँ पे पकाए गए हैं मुर्गे, छिपकली, भैंसे, हाथी, भालू, शेर, या फिर टोटका हुआ है यहाँ पे, और मेरे ऊपर चढ़ गई है चुड़ैल। कुछ भी हो सकता है, अब वो पता चलेगा आगे जाके कौन कहाँ कैसे पड़ी है। सराउंडिंग देखो भाई तुम, यहीं बस जाऊँ क्या?
खाने में कीड़े खाऊंगा। अबे कहीं भी जाओ गंदगी है, देखो टेढ़े मेढ़े। बिस्लेरी है भी नहीं, उसकी मौसी है। स्टिल लेट्स गो। अरे भाई तो कैमरामैन पे हमला आ गया। ये ले। अरे यार इस पे मैं गिर गया यार। कैमरामैन पे हमला, लेकिन कैमरामैन नेवर डाइज। और ये है दलदल। अब हम इस दलदल को कैसे पार करने वाले हैं ये हम आपको दिखाएंगे। हमारे साथ है पवन गांडू आंध्रा से। चलो टीम दिखानी थी। अरे तेरी गाइस, एक भारी सड़क दुर्घटना के कारण हमको हमारा सफर आधे में रोकना पड़ा। दुर्घटना का शिकार इनमें से कौन है ये आप गेस करें। चले एक अंदर बैठा हुआ है, एक अंदर बैठा, जिसको ज्यादा लगे वो अंदर बैठा। मुझे भी लगेगा। ये देखिए ठीक है। जिक्सर ही पनौती है भाई। भाई जब चेक करा जाके बाइक वहाँ यहाँ इंसान ठीक हो रहा है, वहाँ बाइक ठीक हो रही है। सॉर्टेड है गाइस। ये ट्रिप के लग गए। ये पनौती ट्रिप है भाई। अभी हम यहाँ खड़े हैं, कहीं बंदे ठीक करा रहे हैं। हेलमेट टूट गया भाई यहीं खड़े। क्या ट्रिप है भाई। कुछ तो शायद मैं कह रहा हूँ पता है, बोलो भैया। रात में आने वाला नहीं है, जल्दी आना, दोपहर में आइएगा। वहाँ पे कुछ काली शक्ति थी। काली शक्ति है। ये देखो गाइस, ये है वो शापित बाइक सुजुकी जिक्सर। तीन बंदों को चोटिल किया है इसने और चौथे बंदे से मैनुअल गियर चेंज करवाए। दोस्त के अंदर गान पड़ी है, इधर पार्टी कर रहा है मर्द जात भाई, ऐसी होती है। अरे चोट तो लगती रहती है। अरे वो मुझे भूख लगती है तो मैं जल्दी बन जाता चलो टॉप कैमरा तू इधर आता है, तू इधर आता है। सामने जो मुझे तू इधर तो आई कैमरा चला जाएगा। नहीं इधर साइड में। पहले तो ये बताइए आप ये क्यों लेके घूमते हैं आप? जब भी मंदिर उसको लगा देंगे। ये देखो भाई, इसको भी लेके आया था ट्रिप पे। इसी की वजह से सब असली चुड़ैल यही है भाई, इसी में है। इसी पे काला जादू किया। हेलो गाइस, ट्रिप हो गई है एंड लगभग। अब 10 किलोमीटर और दूर है घर है। हम लोग बैठ गए यहाँ पे थोड़ा खाना वाना खाने के लिए। देखो ये बढ़िया सा दुकान है, बढ़िया से अंकल है बहुत दूर से। चलते हैं, क्या ही बोलेंगे। बाय बाय। शब्बा लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बाय।